पहले मोहम्मद ये दुनिया बनी है, इन्हीं के कदम से ये धरती सजी है। पहाड़ों समंदर ये गुलशन ये सहरा, ये दिन रात ये सुबह शामो सवेरा, न आगाज होता न अंजाम होता, न कुरान का जारी फरमान होता, निशा तक भी दुनिया का बाकी न होता। मोहम्मद न होते तो कुछ भी